Clear? So in number 6, what do you have? In number 6 we have A and B. This is your A and this is your B. This fellow starts with a speed of 15 kilometer per hour, while B starts with a speed of 12 kilometer per hour. Find the distance between A and B after 6 hours. They have given you time as 6 hours. तो कह रहा है डिस्टेंस निकालो. ठीक है, आप डिस्टेंस निकालिए. इफ दे आर मूविंग, find the distance when they are moving in same direction. DIRECTION. ठीक है, और when they are moving in opposite direction. ठीक है. So here there is a rule that when both of them travels in the same direction, then the speed will be equal to their speed, the combined speed you can say, not combined speed, we generally say relative speed. तो बेटा यहाँ रिलेटिव स्पीड जो होता है ना, मतलब होता है स्पीड ऑफ वन इन कंपैरिजन विद द अदर. तो ऐसा लगेगा अगर ये वाले ट्रेन में अगर बैठे रहोगे, ये वाला 12 किलोमीटर पर आवर वाला ट्रेन में, तो अगर ये ट्रेन दिस ट्रेन 15 किलोमीटर पर आवर इज ट्रैवलिंग इन द सेम डायरेक्शन, तो ऐसा लगेगा कि मात्र 3 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से ही चल रहा है. इसीलिए उसको कहते हैं रिलेटिव स्पीड. तो यहाँ रिलेटिव स्पीड क्या हो जाता है, यहाँ पे डिफरेंस ऑफ स्पीड, यहाँ पे S1 माइनस S2 हो जाता है, डिफरेंस ऑफ स्पीड. और अगर अपोजिट डायरेक्शन में अगर इफ दे आर मूविंग इन डिफरेंट डायरेक्शन, मतलब A at 15 kilometer per hour in right direction and B at a speed of 12 kilometer per hour in left direction. तो ऐसा लगेगा ना, ऐसा लगेगा कि पूरा स्पीड से निकला दोनों, isn't it? ऐसा क्या लगेगा पूरा स्पीड से दोनों निकला. तो हियर मूविंग इन अपोजिट डायरेक्शन में मेरा जो स्पीड होता है, रिलेटिव स्पीड, वो हो जाता है सम ऑफ द स्पीड हो जाता है. सो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट रूल टू लर्न. ओके, सो कम ऑन, सो लेट अस स्टार्ट नाउ. सो मूविंग इन सेम डायरेक्शन में हमारा जो स्पीड है वो क्या हो जाएगा, बोले कि डिफरेंस ऑफ द स्पीड, दैट इज 15 माइनस 12 इज इक्वल टू 3 किलोमीटर पर आवर हो गया. टाइम दिया हुआ है, टाइम इज इक्वल टू 6 आवर्स. सो कैन यू प्लीज फाइंड आउट द डिस्टेंस कवर्ड. So distance will be equal to speed into time, that is 3 into 6. 6 3s are 18 kilometer. And what if they are moving in different direction, isn't it? When they are moving in opposite direction. So when they are moving in opposite direction, where is my red pen? My red pen is over here. अपोजिट डायरेक्शन में क्या होगा, मेरा स्पीड जो है विल बी इक्वल टू सम ऑफ द स्पीड, दैट इज विल बी इक्वल टू 15 प्लस 12. कितना हो गया, 5 6 7, और ये 27 किलोमीटर पर आवर. ऐसा लगेगा कि दूसरा वाला ट्रेन 27 किलोमीटर के रफ्तार से निकल रहा है, isn't it? And they have also given you the time. टाइम कितना दिया हुआ है, 6 hours. So when they have given you time as 6 hours, therefore the distance will be equal to speed
इंटू टाइम, स्पीड इंटू टाइम मतलब 27 मल्टीप्लाइड बाय 6। तो 27 मल्टीप्लाइड बाय 6 कितना बाबू? 6 7 42, 4 दूनी 12, 4 18, 182 किलोमीटर। मतलब 6 घंटा में अगर अपोजिट डायरेक्शन में गया तो 6 घंटा में दोनों ट्रेन का के बीच का जो अंतर है, डिस्टेंस है, इट विल बी 182 ना होगा? अच्छा 1 मिनट, 6 7 42 और 6 दूनी 12, 4 16 होगा बेटा, कोई बात नहीं है, नहीं तो फिर तुम लोग कमेंट करोगे देयर इज़ अ मिस्टेक इन दिस सम। ठीक है, हो जाता है कभी कभी, बिकॉज आई एम प्रिपेयरिंग दिस एट वन स्ट्रेच ओनली, इजंट इट? Now in 7, if you can do number 6, so you can do number 7 also. 7 में कर रहा है A and B start from the same place. Okay, so this is my A and this is my B. So they start in the same place, in the same direction. अच्छा, ये वाला A और B सेम डायरेक्शन में। अब तुम लोग से बन जाएगा पक्का, गारंटी है ये। A का स्पीड है 6 किलोमीटर पर आवर और B का स्पीड है 2 मीटर पर सेकेंड, isn't it? After 5 hours, who will be ahead and by how much? ये क्या मजाक है भाई, बताओ हैं? So they have given here, they have given the speed in मीटर पर सेकेंड। तो क्यों ना इसे मैं किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट कर ले, करें? करते हैं यार। 2 मल्टीप्लाइड बाय 18/5, isn't it? किलोमीटर पर आवर इज इक्वल टू कितना हो गया देखो तो, 18 दूनी 36/5 इज इक्वल टू हाउ मच? इज इक्वल टू 5 6 5 7 35, 7.2 किलोमीटर पर आवर। तो दिस मीन्स B is traveling at a speed of 7.2 kilometer per hour and A is traveling at a speed of 6 kilometer per hour। दोनों का सेम डायरेक्शन है, तो जब दोनों का सेम डायरेक्शन होगा तो इट इज़ वेरी सिंपल, इट इज़ वेरी सिंपल दैट द रिलेटिव स्पीड, अभी ना पढ़ाए हैं, रिलेटिव स्पीड विल बी इक्वल टू द डिफरेंस ऑफ स्पीड S1 माइनस S2। तो S1 माइनस S2 इज इक्वल टू, देख लो, 7.2 माइनस 6 इज इक्वल टू 1.2 किलोमीटर पर आवर। ये रिलेटिव स्पीड हो गया। और क्या दिया हुआ है? दे हैव गिवन यू दी टाइम ऑल्सो। तो बोल रहा है कि हमने आपको टाइम दे दिया है कि 5 घंटा में, टाइम 5 आवर्स में कितना दूरी रहेगा दोनों ट्रेन के बीच में। सो द डिस्टेंस विल बी इक्वल टू स्पीड इंटू टाइम। स्पीड इज इक्वल टू 1.2 किलोमीटर पर आवर मल्टीप्लाइड बाय टाइम इज इक्वल टू 5 आवर्स। तो आप देख सकते हैं जब मल्टीप्लाई करेंगे, 5 2 10, 5 का 5 1 6, 6 किलोमीटर विल बी द डिस्टेंस बिटवीन दीज टू ट्रेन्स। ठीक है, समझ में आ रही है? लेट अस कम टू नंबर 8। पता नहीं कितना समय 10 तक होगा, और क्या पढ़ेंगे तो पूरा पढ़ेंगे। नंबर 8, मोहित कवर्स a certain distance in 6 hours by his scooter। So मोहित covers a distance, okay, covers a distance in 6 hours। So distance which you do not know, but they have given you time is equal to 6 hours। और बोल रहा है कि हम आपको स्पीड भी दे रहे हैं, किसका? मोहित का। स्पीड इज इक्वल टू 40 किलोमीटर पर आवर। दिस मीन्स व्हाट विल बी द डिस्टेंस? आप डिस्टेंस नहीं निकाल लोगे, डिस्टेंस निकालें क्या? स्पीड इंटू टाइम, मतलब हाउ मच? स्पीड इज इक्वल टू 40 टाइम्स 6
is equal to 240 kilometer is the distance traveled by Mohit. Find the time taken by मंजूर to cover the same distance. अच्छा, मंजूर जो है, मंजूर का डिस्टेंस बता रहा है is same as that of Mohit. This means Manzoor also covered a distance of 240 kilometer. ठीक है, at a speed of 60 kilometer per hour, and they have given you speed also as 60 kilometer per hour. तो कह रहा है find the time taken. तो time taken will be equal to distance by speed. Simple, distance by speed, मतलब 240 किलोमीटर by speed is 60 किलोमीटर पर आवर. 60 किलोमीटर पर आवर, आवर ऊपर में, किलोमीटर गया. 6 how many times? 4 times is equal to 4 hours. So this Manzoor will take 4 hours to cover the same distance. और हमने same distance ये मोहित का कैसे निकाले? Distance is equal to speed into time. Time was given and speed was also given. So we found out the distance of Mohit, which was equal to the distance covered by Manzoor. ठीक है. नंबर 9 में the boy swims 200 meter in still water. अच्छा, ये कुछ ज़्यादा तैराकी हो गया भाई. आजा. नंबर 9 में the boy swims 200 meter in still water. So distance covered by boy. थोड़ा ज़्यादा, let me read it again. The boy swims 200 meter in still water. मतलब यहाँ से यहाँ ये 200 मीटर है बाबू, ये 200 मीटर. और क्या बोल रहा है? एंड देन रिटर्न्स बैक, और वापस भी आएगा यहाँ पे. ठीक है, यहाँ पे वापस नहीं आएगा, नहीं तो यहाँ पिकनिक मनाने के लिए थोड़े ही जाएगा यहाँ पे. ओके, फ्रॉम व्हेन ही विल स्टार्ट फ्रॉम ए एंड व्हेन ही विल मूव टू बी, अगेन ही विल हैव टू कम टू ए. So the boys again, this means again he will cover 200 meter. So what will be the total distance? So total distance covered will be equal to, ये 200 plus 200 is equal to 400 meter है. और क्या बोल रहा है भाई? ये बोल रहा है in 10 minutes. He does all this drama in 10 minutes. तो time is equal to 10 minute. ठीक है. फाइंड द स्पीड इन मीटर पर सेकेंड. अच्छा, स्पीड कह रहा है मीटर पर सेकेंड में जरा सा निकालो. तो कोई बात नहीं है. डिस्टेंस क्या है? 400 मीटर. वेरी गुड, 400 मीटर. एंड व्हाट इज टाइम? टाइम इज 10 मिनट. तो 10 मिनट, एक काम करते हैं, 10 मिनट लिखेंगे. मुझे चाहिए मीटर पर सेकेंड में. दिस मीन्स 400 मीटर by ये 10 minutes को I am going to convert into second. So 10 into 60 second. So let us see, ये 0 0 0 0 गया, यानी कि और भी कैंसिल होगा ना. 2 2s are 4, 2 3s are 6, means 2 by 3 मीटर पर सेकेंड. 2 by 3 मीटर पर सेकेंड है ना. देखने दो, हाँ वही है. नंबर 2 में दे आर सेइंग फाइंड द स्पीड इन किलोमीटर पर आवर. कराइए अब जरा सा बाबू किलोमीटर पर आवर में निकाल के दिखाओ. तो ठीक है, इतना नौटंकी करने की क्या ज़रूरत है? ये हमने किलोमीटर पर सेकेंड में पहले से ही निकाल लिया है. देयरफॉर टू कन्वर्ट इनटू किलोमीटर पर आवर, व्हाट विल आई डू? आई विल मल्टीप्लाई this 2 by 3 with 18 by 5. याद आया पिछला जन्म की बात? 18 by 5, this will be your kilometer per hour. तो 3 how many times? 6 times. 6 दूनी 12. 12 by 5 which is equal to, क्या हो गया बाबू? 12 by 5. जरा सा इसको जैसे सॉल्व क्या करेंगे? 52.4 किलोमीटर पर आवर. I hope I am able
to make you understand, isn't it? Okay. अच्छा 10 भी है क्या? A distance of 14.4 किलोमीटर. How many sums are there? अच्छा only one sum is there, that is number 10 एक बचा हुआ है. तो बेटा जी क्वेश्चन नंबर 10 क्यों ना कर ले, हम करें क्या? A distance of 14.4 kilometer is covered in, अच्छा so distance is equal to how much? 14.4 kilometer. Okay, and they say that the time taken is equal to 2 hours 40 minute. लो कर लो बात, फिर वही करेंगे यार. 2 hour plus 40 by 60 hour. I will convert this to hour. So in order to convert meter into minute into hour, क्या करेंगे? डिवाइड बाय 60. देखो जी ये वाला 2 2s are 4, 2 3s are 6, मतलब ये 2 by 3 आवर हो गया, यानी कि 3 2s are 6, 7 8 by 3 आवर हो गया. Means distance is also given and time is also given. Can you please find out the speed of Sakshi? So let me find the speed of Sakshi in kilometer per hour. So speed will be equal to how much? Distance by time. Distance by time का मतलब हो गया 14.4 by 8 by 8 by 3, तो 3 चला जाएगा ऊपर में. दिस विल बी इन किलोमीटर पर आवर. दिस विल बी इन किलोमीटर पर आवर. क्या बोल रहा है? फाइंड द स्पीड इन मीटर पर सेकेंड. तो ठीक है, मीटर पर सेकेंड बोल रहा है निकालने के लिए. तो वंस यू हैव फाउंड आउट द स्पीड इन किलोमीटर पर आवर, you can convert it into meter per second by 14.4 by 8 into 3 है. इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग, क्या मीटर पर सेकेंड चाहिए, तो 5 by 18 मीटर पर सेकेंड हो गया. अब थोड़ा सा कैंसिल हो जाए. 3 how many times? 3 6 times. 6 how many times? देखते हैं. 6 2s are 12. 6 4s are 24. 8 how many times? 8 6s are, नहीं क्या बोल रहे हैं, 8 3s are 24. तो 0.3 होगा, नहीं 0.3 होगा. तो 0.3 into 5, 0.3 into 5 will be equal to how much? Is equal to 1.5 meter per second. यही ना होगा बाबू. द स्पीड इज 1.5 मीटर पर सेकेंड. अब क्या कह रहा है? कह रहा है कि विद दिस स्पीड साक्षी गोज टू स्कूल 240 किलोमीटर अवे, isn't it? So now you have the speed in meter per second. अब ये साक्षी जो है SAKSHI, she goes to स्कूल, और वहाँ पे डेरा तो बसाएगी नहीं, वापस ये घर भी तो आना है उसे. तो दे से दैट द डिस्टेंस इज 240 मीटर. वापस भी आएगी 240 मीटर. देयरफॉर टोटल डिस्टेंस विल बी इक्वल टू 240 प्लस 240 इज इक्वल टू 480 मीटर हो गया. This is the distance. Time is also given. Time given is 1.5. टाइम कहाँ से बाबू? ये तो स्पीड न है बेटा. हाँ हम सो रहे हैं क्या? ये स्पीड S इज इक्वल टू 1.5 मीटर पर सेकेंड. तो बोला कितना समय लगाएगी? जरा सा आप समय निकालिए. तो टाइम विल बी इक्वल टू हाउ मच? डिस्टेंस बाय स्पीड. So time will be equal to distance by speed, मतलब 480 मीटर by 1.5 मीटर पर सेकेंड. तो ये आपको सेकेंड में मिलेगा. ठीक है, आ जाइए. Let me remove this one. So when I will remove, I can put 1 0 over here. Now what I find this, let me see that what I am going to get. यहाँ पे 5
3 ज़ार 5 3 ज़ार 15। अच्छा 3 से करते हैं ना, 3 5 ज़ार 15 और 3 1 टाइम्स 6 टाइम्स 0 0। नाउ ये 5 से, सो 5 हाउ मेनी टाइम्स, 5 2 टाइम्स, 5 3 ज़ार 15, 2 ज़ार 10 0 इज इक्वल टू 320 क्या seconds. How are you going to convert this 320 second to minute? By dividing it by 60। तो बेटा जी 320 को अगर आप डिवाइड आप कीजिएगा इसे by 60, so you will get your answer in minute, and which will be equal to how much? Will be equal to 50 minute and 20 seconds। ठीक है, चलो